हेलो राइडर्स, मेरा नाम मुमताज़ अली है और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल राइडर्स पॉइंट। ये हिमालयन है और इसके फ्रंट साइड से कुछ साउंड है, उसके बारे में देखेंगे कि साउंड कहाँ से है। ये साउंड है और इसको ठीक करते हैं, देखते क्या है इसमें प्रॉब्लम है और उसको दिखाते क्या है। मिलते हैं वर्कशॉप पर, देखते हैं क्या साउंड। आ चुके अपने वर्कशॉप पर और यहाँ पर देखिए कि हेडलाइट और होल्डर के बीच में गैप दिख रहा है, तो इसी जगह से साउंड में भी यहीं से क्रिएट हो रहा है। इसको ओपन करके देखते हैं तो यहाँ पर रबर का एक छोटा सा पार्ट रहता है, वो यहाँ से मिस है, जिसके कारण से नॉइज़ क्रिएट हो रहा है। तो ये जो थोड़ा सा हुक जैसे आपको दिख रहा है यहाँ पर, इसको थोड़ा सा बैंड कर लेंगे ग्लास के हेल्प से। ये उठ गया ऊपर की तरफ, इसके रबर को लगाते हैं, उसको वापस फिट करते हैं। देखिए कहाँ कहाँ वाइब्रेट करने से ये आप देख रहे होंगे, ये पूरा गंदगी दिख रहा है, इसके वजह से भी साउंड आता है। तो ये सारा चीज़ को भी ठीक करें, क्लियर। कोई भी साउंड है नहीं, देखिए कंप्लीट हो गया गाड़ी। थैंक यू फॉर वाचिंग राइडर्स पॉइंट। लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिए।